अच्छे बच्चे रोते नहीं। बहुत रात हो चुकी है, चलो ठीक है, शैतानी नहीं करोगी तो मैं तुम्हें एक कहानी सुनाऊंगी। प्यारी बच्ची की तरह सुनना और चुपचाप सो जाना, ठीक है मेरी जान? मछली जल की रानी थी, जिसकी हमेशा चलती मनमानी थी। पूरे तालाब को मानकर अपना घर परिवार, मछली रानी से हर कोई करता खूब प्यार दुलार। गाती मुस्कुराती तालाब पर हुक्म चलाती, मछली रानी को सब मिल जाता जो भी वो चाहती। पर मन के किसी कोने में एक इच्छा अभी अधूरी थी, पानी के बाहर की दुनिया को देख पाए ये इच्छा उसकी पूरी थी। एक दिन दिखी उसे स्विमिंग करने आई एक प्रिंसेस। उसे दौड़ते भागते गोते लगाते देख हुई वो बड़ी इम्प्रेस। जा धमकी सीधे जाकर बूढ़े मेढक चाचा के घर, पूछा कौन है ये नई मछली, आई क्यों है ये इधर? उसे लगा आ गया है तालाब में एक बिन बुलाया मेहमान। मेंढक चाचा ने बताया कि वो कोई मछली नहीं, वो तो है एक इंसान। मछली रानी हुई थोड़ी कंफ्यूज, थोड़ी परेशान। प्रिंसेस को देख अब उसे भी बनना था इंसान, देखना था पेड़ों को पहाड़ों को, निहारनी थी उसको खूबसूरत दुनिया, बनाने थे नए दोस्त और खिलानी थी वो ब्लू वाली चिड़िया। पर वो ठहरी जल की रानी, जीवन जिसका था पानी, कोई हाथ लगाता तो डर जाती, बाहर निकलती तो मर जाती। मछली रानी ने बहुत सोचा और भगवान से मांगी मन्नत, मैजिक करके बना दे उसे भी ह्यूमन, देख सके इंसानों की दुनिया जो लगती उसे जन्नत। भगवान ने झट से मानो मछली रानी की सुन ली हो ऐसे, खूब तेज चमकी बिजली आसमान में, मैजिक वॉन्ड घुमाई हो किसी ने जैसे। लिया नया जन्म उसने अब बनकर बिटिया रानी, माँ की कोख में तैरने लगी समझ से पानी। दुनिया में आने का था उसे बड़ा इंतज़ार, बाकी सब कुछ लगने लगा था उसे बेकार। माँ के पेट में गिनने लगी वो दिन, स्विमिंग तो यहाँ भी करनी थी बट विदाउट हर फिन। पर तभी एक दिन मछली रानी ने कुछ ऐसा सुना, वो दुनिया में आ ही ना पाए, उसके नए परिवार वालों ने था ऐसा जाल बुना। अपने सपने को खतरे में देख मछली रानी घबरा गई। मेंढक चाचा की बात, बाहर की दुनिया बेटियों के लिए आसान नहीं है, उसे अब समझ आ गई। फिर एक बार कुछ चमक पिछली जैसे, खूब कोशिश की बचा ले अपने आप को, हो जाए कोई मैजिक पहले जैसा। पर हार गई ये लड़ाई हमारी बिटिया रानी, इंसानों के सामने एक ना चली उसकी मनमानी। इंसानों की दुनिया को देखने का सपना इंसानों ने ही छीन लिया, एक और बिटिया अपना हक ना मांग बैठे उससे पहले ही उसका गला घोट दिया। ले गए कुछ इंसान बिटिया रानी का अवशेष उसी तालाब में बहाने, जिस तालाब की पिछले जन्म में वो थी मछली रानी। ये विडंबना कोई अब भला कैसे माने, मछली जल की रानी थी जिसकी हमेशा चलती मनमानी थी। फिर बनकर बिटिया रानी क्यों शुरू होने से पहले ही खत्म हो गई उसकी ये कहानी? सो गई मेरी जान, मेरी छोरी।